तो है गाइज, कैसे हो आपका भाई बच्चों की। तो गाइज आप लोग देख सकते हैं मैं कहाँ आया हूँ। तो गाइज मैं अपने पंचायत भवन पे आया हूँ। और गाइज यहाँ पे देख सकते हैं पीसी मेरा चालू है और उधर कैमरा चालू है। और गाइज पीसी में देखिए आप लोग क्या चालू है, ऐसे लग गई देखिए। गाइज ये चालू है टाइपिंग टेस्ट वाला, जो कि मैं अपना टाइपिंग टेस्ट करूंगा कि 2 मिनट में इतना पूरा लिख सकता हूँ कि नहीं। तो गाइज आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। चलिए गाइज वीडियो को चालू करते हैं। तो गाइस चालू करने से पहले अपना कैमरा सेटअप करते हैं कि कैमरा कहाँ पे रखें। तो गाइस कैमरा रखने के लिए कोई जगह तो नहीं दिख रहा है, बट ट्राई करता हूँ यहाँ पर। गाइस मैं अपना कैमरा वहां पे रख दिया हूँ। अब मैं इधर दिखाऊं किधर दिखाऊं, गाइस मैं अकेली हूँ। इसीलिए गाइस मैं लिख लेता हूँ, तो आप लोगों को दिखाता हूँ कि लिख लिया कि नहीं। तो सबसे पहले चालू कीजिए। गाइस जब चालू करेंगे आपको बताएंगे कि कहाँ से चालू हुआ है, कब से। तो गाइस चालू हो गया। ए, तो गाइस 2 मिनट नहीं 2.5 मिनट लग गया, क्योंकि जितना ही पैराग्राफ मुझे लिखना था अभी आप लोग को दिखाता हूँ। गाइस इधर देख सकते हैं हो गया है। बैक कैमरा से दिखाता हूँ। तो गाइस कुछ टाइप का है, देख सकते हैं गाइस ये 10 मिनट का टाइम लग गया था, तो इसीलिए मैंने गाइस 2.5 मिनट ही लिखे, 7.5 सेकेंड तक लिखा हूँ। और गाइस 7.5 सेकेंड में इतना लिखा हूँ। इतना जितना इतना गलत ही हो गया साला। कोई नहीं गाइस, डेली प्रैक्टिस करूंगा तो जरूर एक दिन होगा। और इधर गाइस देख सकते हैं कीबोर्ड है मेरा, जो कि मैं ऐसे खींचता हूँ, ऐसे है। तो इसको कैसे नहीं बोल, जैसे कैप्सेट THEY EY दे WOLF। देखिए गाइस यहाँ पे लिखाएगा SH सीप, इसको ये यस। देखिए गाइस लिखा रहा है। और गाइस यहाँ से मैं लिख रहा हूँ ऐसे ऐसे कर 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 कर। गाइस देखिए लिखा रहा है। और गाइस यहाँ पे हाथ चल रहा है। तो गाइस कुछ मैं आप लोगों को रोज दिखाऊंगा, अगर मेरा टाइपिंग टाइपिंग स्पीड बढ़ेगा तो आप लोग बताइएगा। गाइस 7.5 सेकेंड में, अरे 3.5 मिनट में इतना ही लिखा था। 5-6 तो मेरा गलत भी हो गया था। तो कोई नहीं गाइस, जरूर ट्राई करेंगे, रोज मेहनत करेंगे, एक दिन जरूर अपना टाइपिंग केस करेंगे। इधर गाइस देख सकते हैं चल रहा है CCTV कैमरा, इधर प्रिंटर है, AC ऑन है, पंखा भी ऑन है। और गाइस इधर देखिए शीशा भी लगा हुआ है, ऐसे देखिए। तो गाइज आई होप आप लोगों को अगर ब्लॉग पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।